आज हम टेराबाइट का एम वायरलेस मिनी अडेप्टर आपके साथ अनबॉक्सिंग करेंगे। तो ये देख कुछ रिव्यू डॉक्यूमेंटेशन दिए गए हैं पीछे में, जिसके आप पढ़ सकते हैं। चलिए हम इसको आज अनबॉक्सिंग करके देखते हैं। ये देखिए, देखो तो इसमें एक मिनी वायरलेस अडेप्टर निकला है। और चलिए देखते हैं इसके अंदर और क्या है। ये एक डीवीडी है, डीवीडी का सॉफ्टवेयर है मिनी एम अडेप्टर का। तो चलिए इसके अंदर और कुछ नहीं है, बस ये अडेप्टर और एक मिनी डिवाइस है। तो चलिए मैं इसको आपको बताता हूँ कि इसे इंस्टॉल कैसे किया जाता है, ये वर्क कैसे करेगा। तो चलिए अब मैं आपको पीसी की ओर ले चलता हूँ। ये आप अपने डीवीडी ड्राइव में इसको लगाएं। ये कुछ ऐसा सीन खुलेगा, फिर आप ओपन फाइल्स एंड फोल्डर करें। फिर आपको जाना है रियल टेक पे, फिर विंडोज़ में जाना है, फिर आपको सेटअप में जाना है। सेटअप चला दें आप। नेक्स्ट करते हैं। फिर से एक बार नेक्स्ट करें। ये आपका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है। ये आपका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो रहा है पूरी तरह से। बता दूं, इसे पीछे आप लगाएं तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि आगे बार बार निकालने से आपका वायरलेस अडेप्टर ख़राब होने की संभावना है। तो इसे पीछे लगा कर ही छोड़ दें। ये देखिए कैसे लगाया जाता है इसे पीछे। चलिए अब आप कंप्यूटर, ये देखिए दोस्तों आपका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो रहा है। इसे मैं स्किप करता हूँ थोड़ी देर के लिए। इंस्टॉल हो चुका है। इसका सॉफ्टवेयर ड्राइवर मांग रहा है, इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा आपको। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। अगर आपको थोड़ी सी भी कुछ अच्छी जानकारी प्राप्त हुई हो तो, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें टेक ट्रूप को। आपको अच्छे अच्छे नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे और आने वाले समय में अच्छी अच्छी जानकारियाँ मिलेंगी। चलिए तो ये सर ये फिनिश हो चुका। मैं अपने सिस्टम को रिबूट करना पड़ेगा एक बार, ये रिबूट मांग रहा है। चलिए मैं सिस्टम रिबूट करता हूँ। चलिए सिस्टम ऑन कर लिया मैंने। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें एक लोगो बन चुका है। ये देखिए आपका वाईफाई कनेक्ट हो चुका है। बस यहाँ आपको कुछ नहीं करना है, आपका हॉटस्पॉट ऑन करना है, जो भी मोबाइल का हॉटस्पॉट हो। चलिए मैं आपको कोई वेबसाइट खोल कर दिखाता हूँ कि ये कैसे वर्क कर रहा है। दोस्तों देखिए ये कब वर्क कर रहा है आपका। दोस्तों अगर आपको कुछ